السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج بتاريخ 24 جماد الأخرى 1432 هجري بمطابق 27 مئی 2011 جبیل دعویٰ سینٹر کے زیر سایہ ہونے والے اس ماہانہ پروگرام میں میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے اس پروگرام کو کرنے کی ہمیں توفیق دی، ساتھ ہی ساتھ اپنے معزز مہمان فضلت الشیخ توصیف الرحمٰن راشدی حفظہ اللہ صاحب کے بھی ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہا اور ایک اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے مشقتوں کو برداشت کیا اور آج وہ آپ کے سامنے حاضر ہیں. جہاں تک ہمارے معزز مہمان کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو آپ سے واقف نہ ہو. آپ کی بہت ساری سی ڈیز ہیں، بہت سارے دروس ہیں جن سے لوگ استفادہ کر رہے ہیں، اور الحمدللہ آپ کا ایسے خانوادے سے تعلق ہے جو خالص علمی گھرانہ ہے، اور آپ کے سارے بھائی الحمدللہ اس وقت دین کے کام میں تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کے ذریعے اللہ رب العالمین باطل کی تردید میں بہت بڑا کارنامہ ان کے ذریعے سے انجام ہو رہا ہے، اور ہزاروں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شرک سے بدعت سے توبہ کیا ان کی سیریز کو دیکھ کر کے اور ان کے پروگراموں میں شرکت کر کے. تو الحمدللہ بدعات کے خلاف ایک ننگی تلوار ہیں، شمشیر برہ ہیں، اور دین کی صحیح ترجمانی الحمدللہ آپ اس وقت دنیا والوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین کے علم میں برکت عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق بخش، آمین. جہاں تک موضوع کا تعلق ہے، آپ کا موضوع قادیانیت ہے. آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں کہ قادیانیت کے پر مملکت سعودی عرب میں گفتگو کرنے کی یا اس موضوع پر بات کرنے کی یا لیکچر دینے کی کیا ضرورت ہے. سبھی جانتے ہیں کہ قادیانی کافر ہیں، کاش ایسے ہی ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہے. اگر بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ قادیانی کافر ہے تو یہ نہیں جانتے کہ وہ کافر کیوں ہیں، ان کے عقائد سے لوگ ناواقف ہیں. اور کوئی قادیانی جب آپ کے پاس آتا تو یہ کہہ کر کے نہیں آتا کہ میں قادیانی ہوں، مکاری کے ساتھ کس طریقے سے اپنے دین کی، اپنے نئے مذہب کی مسلمانوں میں نشر و اشاعت کر رہے ہیں. یہ خبر میں نے پڑھی تو میں چونک اٹھا کہ ہندوستان اور نیپال کے بارڈر پر ایک گاؤں میں ایک آدمی 6 مہینے تک باقاعدہ وہ مسجد میں خطبہ جمعہ دیتا رہا. 6 مہینے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ قادیانی تھا. یہ صورتحال ہے. بڑے بڑے پوسٹوں پر، بڑے بڑے مناسب پر آج ان کے نام ہمارے ناموں جیسے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو احمدی بھی کہتے ہیں، اور جب آپ پوچھیں گے احمدی کیوں کہتے ہیں تو کہیں گے کہ ہمارا امام اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا نام احمد تھا، اس کی طرف ہم اپنے آپ کو نسبت کرتے ہیں، حالانکہ اس کی نسبت غلام احمد قادیانی کی طرف ہوتی ہے اور اس کے دوسرے نام کی طرف احمد کی طرف نسبت کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بڑی سخت ضرورت تھی اس موضوع پر. آج صورتحال یہ ہے کہ شادیاں ہوتی ہیں اور شادی ہونے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ لڑکی قادیانی ہے یا لڑکا قادیانی، اس سے پہلے کسی کو خبر نہیں ہوتی ہے. اتنی عیاری اور مکاری کے ساتھ اپنے دین کی نشرات کر رہے ہیں. کہیں پر کوئی ڈی ایم ہے تو کہیں پر کوئی بڑے پوسٹ پر ہے، فوج میں یہ لوگ موجود ہیں، اور لوگ چونکہ ان کے عقیدے سے ناواقف ہیں اس لیے سادہ لوح مسلمانوں کو اور عام لوگوں کو اپنے جال میں پھنسا لیتے ہیں. اس لیے ضرورت تھی کہ اس موضوع پر تقریر کرنے کی اور آپ لوگوں کو صحیح رہنمائی کرنے کی، جس کے لیے موضوع شیخ محترم کو دیا گیا. میں بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا بھی کہ آپ لوگ الحمدللہ اتنی بڑی تعداد میں شیخ کا خطاب سننے کے لیے حاضر ہوئے، جو اگر چیز پرداد کرتی تو اس چیز پرداد کرتی ہے کہ شیخ موصوف کتنے لوگوں کے دلوں میں رہتے ہیں، اور لوگ کس طریقے سے آپ کی تقریر سننے کے لیے، کہیں سے بھی لوگ آپ کی تقریر سننے کے لیے حاضر ہو جایا کرتے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ آج بڑے بڑے کانفرنسوں، بڑے بڑے پروگرام، بڑے بڑے اجتماعات کی کامیابی کی ضمانت ہے شیخ توصیف الرحمٰن صاحب.
मैं उनसे अब ज़्यादा कुछ ना कहते हुए, क्योंकि वक्त भी ज़्यादा हो गया है, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि शेख माइक पर तशरीफ़ लाएँ और जो उन्हें मौजू दिया गया है उस मौजू की वजाहत करें और आप लोगों के सामने तफसील के साथ बताएं कि कादियानियत क्या है, उनके कुफ्रिया अकायद क्या, उनको काफिर क्यों कहा जाता है। ये सारी तफासिल आपके सामने रखेंगे। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के इल्म बरकता फरमाए और जो कुछ आप सुने उन्हें बग़ौर उनको बग़ौर सुने और आप जब यहाँ से लौट करके जाएँ तो आपके इल्म में इजाफ़ा हो। और इस तरीके से आप के सामने कुछ पर्चियाँ भी तकसीम की गई, अगर आपके पास सवालात हों तो उन्हें भी आप लिख करके दें, इंशाल्लाह शेख आपके उन सवालों का जवाब देंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صحابة كرام رضوان الله عليهم أجمعين ان سے لے کر آج تک उम्मत मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजमा है, इत्तफाक है कि नबुव्वत का दरवाज़ा आमना के लाल फ़ातिमा के बाबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ बंद हो चुका है। इमाम अल-अंबिया, इमाम कायनात, इमाम आज़म, कायद आज़म, रहबर आज़म, सरदारुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने जो अंबिया का सिलसिला शुरू किया था, जो सैयदना आदम से स्टार्ट हुआ, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पूरा हो गया। आपकी आमद के बाद, आपकी तशरीफ़ आवरी के बाद, अगर अब कोई शख्स नबी होने का दावा करता है, नबी होने का आवाज़ा बुलंद करता है, अपने आप को नबी कहता है, कहलवाता है, माना जाता है, मनवाया जाता है, तो वो नबी नहीं है, कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, काफिर है, इस्लाम से उसका कोई रिश्ता बाकी नहीं। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी हमें खबर दी है। आपने फरमाया मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद और कोई नबी नहीं, हाँ मेरे बाद कज़्ज़ाब और दज्जाल होंगे। नबी आमना कलाल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम किसी ख़ास कौम, किसी ख़ास ज़माने, किसी ख़ास धरती की तरफ नबी बनाकर नहीं भेजे गए, बल्कि मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामत की दीवारों तक के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी कायनात के लिए आखिरी नबी बनाकर भेजे गए। आपकी तालीमात, आपका पैगाम दुनिया के हर मसले को, इंसानी ज़िंदगी में पेश आने वाले हर पहलू को अपने नूर से मुनव्वर कर रही है। और यही पैगाम अल्लाह की किताब भी हमें देती है। मालिक का फरमान सुनिए, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक। अल्लाह वो ज़ात है जिसने अपने रसूल को भेजा हिदायत देकर, दीन हक देकर। हिदायत और दीन हक
मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह दुनिया पर भेज रहा है। अल्लाह अपने नबी को भेज क्यों रहा है? लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली, कि धरती पे जितने अदियान हैं उन सारे दीनों को ख़त्म करके मुहम्मद के दीन को गालिब कर दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब का नाम आए तो मोहब्बत से कहा करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सौदा महंगा नहीं है, बहुत सस्ता। दुनिया की मिसाल दे के ये सौदा समझा दूँ, कोई बंदा ये कहे एक रियाल दे दो उसके बदले में 10 रियाल दूंगा, उसके सामने से लाइन टूटेगी? अगर वो सुबह 8 बजे देना शुरू करे लोग रात को 12 बजे आकर लेट जाएंगे। अल्लाह कहता है तुम मेरे रसूल पे एक मरतबा दरूद पढ़ो, मैं तुम पे 10 रहमतों का नज़ूल कर दूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नबी का नाम आए तो अंगूठे ना चूमो, कि ना मुस्तफ़ा के सहाबा ने चूमे ना सहाबा के शागिर्दों ने चूमे। हाँ, अपनी ज़ुबान को ज़रूर तर करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद करीम आए क्यों? ये शरीयत लाए क्यों? ये पैगाम लाए क्यों? ताकि दुनिया पे मौजूद हर दीन को मिटा के अल्लाह मोहम्मद करीम के दीन को गालिब कर दे। वलौ करिहल मुशरिकून, अहले शिर्क तड़प उठे, उनको नफरत हो, उनको गुस्सा हो, वो नाराज हो, अर्श वाले को मुशरिकों की नाराजगी की कोई परवाह नहीं है। मुशरिक नाराज होता है तो होता रहे, मोहम्मद करीम दीन हक को लेकर आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के हर दीन पे गालिब करने के लिए। आपके बाद अब तमाम अदियान मगलूब हैं, गालिब होना है तो दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आप पर जो किताब आई, आपको क़ुरान की सूरत में जो मौजज़ा दिया गया, वो किताब इतनी अजीम किताब है, वो किताब इतनी प्यारी किताब है कि वो साबका तमाम अदियान का मजमुआ है। मालिक फरमाता है وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ, हमने हक के साथ आप पर किताब उतारी, مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ, हमने जो आपके पास किताब भेजी वो खुद सिद्क़ के साथ मौसूफ है, वो सच्ची किताब है, और उससे पहले जो किताबें आई हैं ये किताब उनकी भी तस्दीक करती है, पहले आने वाली किताबों की तस्दीक करने वाली और ख़ुद भी सच्ची किताब है। इस किताब की शान क्या है, इस शरीयत की शान क्या है, कि ये अल्लाह की तरफ से उम्मत मुहम्मदिया पर एहसान है, इनाम है, रब का पसंदीदा दीन है। मालिक फरमाता है اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا, आज उसने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, तुम पर अपना इनाम पूरा किया, और मैंने इस्लाम को तुम्हारे लिए दीन पसंद किया। दीन इस्लाम अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ दीन, दीन इस्लाम शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की पसंद करदा, अल्लाह ने चुनी, अल्लाह ने पसंद की, अल्लाह की नेमत हमारे ऊपर पूरी हुई, और इसको नाजिल करने के बाद, इनाम बनाने के बाद, ये वो अजीम किताब है जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी अर्श वाले ने खुद ली है। मालिक फरमाता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इस किताब को हमने नाजिल किया है, मुस्तफ़ा अलैहि सलातु वस्सलाम पर यह किताब अर्श वाले ने नाजिल की है। मालिक फरमाता है इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी हमने रखी है, अल्लाह इसको भेजने वाला, अल्लाह इसको उतारने वाला, और अल्लाह ही इसकी हिफाजत करने वाला। कुरान हकीम ये ऐलान कर रहा है कि मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया को हिदायत का पैगाम देने के लिए आए, दीन इस्लाम के जरिए इस हिदायत की तकमील होगी, इस दीन की हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह ने लिया। अब सोचिए अल्लाह ने यह किताब भेजी जो रहमत है, इसकी हिफाजत भी अल्लाह के जिम्मे है, फिर नए नबी की जरूरत क्या है? शरीयत वो आई है जो क़यामत तक के लिए है, शरीयत उसकी हिफाजत भी अल्लाह के जिम्मे है, अब नए नबी की जरूरत क्या है? जरूरत इस्लाह करने वालों की है, अंबिया की जरूरत नहीं है। इसीलिए मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और यह हदीस सही बुखारी में है, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया,
अंबिया के वारिस उलमा हैं, मोहम्मद करीम के वारिस उलमा हैं। शरीयत पूरी हो गई, कुरान शरीयत की रोशनी हमारे तक पहुंच गई, और वो शरीयत है जिसके अंदर कोई इजाफा और कमी नहीं हो सकती। वो शरीयत है जो क़यामत तक के पैगाम को, नूर को अपने अंदर पिन्हा किए हुए है। इसकी हिफाजत भी अल्लाह कर रहा है। अब ज़रूरत तो सिर्फ इस्लाह करने वालों की है, ना नए नबी की ज़रूरत है, ना नई शरीयत की ज़रूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल की निगहदाश्त अंबिया की जिम्मेदारी थी। जब एक नबी फौत हो जाते, रुखसत हो जाते, खलफहू नबीयुन आखर, उसके बाद दूसरे नबी आ जाते। वइन्नहू ला नबिया बादी, लोगों सुनो, बनी इसराइल की निगहदाश्त अल्लाह ने अंबिया के जिम्मे लगाई। एक नबी फौत होते, उसकी जगह दूसरा नबी ले लेते, लेकिन मेरे बारे में ऐलान सुन लो, ला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। नबूवत का दरवाजा यहां पे बंद हो रहा है, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। हाँ, मेरे नायबीन कसरत से होंगे, खुलाफा कसरत से होंगे, जो लोगों की इस्लाह करेंगे। आइए देखिए मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से कितना प्यार था। ए उम्मत इस्लाम, ए उम्मत कुरान, ए उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपसे आपके हबीब को, आपसे आपके शफीक नबी को, आपसे आपके आका को कितनी मोहब्बत थी, कितना प्यार था। उनके दिल में आपके निजात के लिए कितना दर्द था। खुद फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी मिसाल तो ऐसे है जैसे आग जलाने वाला आग जलाता है। जब आग अलाव रोशन होता है, परवाने उसमें आकर गिरना शुरू हो जाते हैं। वो अपने हाथ से परवानों को रोकता है, परवाने उस पर गालिब आते हैं और आग में गिरते हैं। लोगों, मैं तुम्हारी पुश्तों से पकड़ पकड़ कर तुम्हें जहन्नम से बचाता हूं, तुम दामन छुड़ा के फिर जहन्नम में गिरते हो। उम्मत इस्लाम, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम को आपका कितना दर्द था, आपकी कितनी फिक्र थी। मोमिनों की मां सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रात को मैंने बिस्तर पे देखा, मेरे आका बिस्तर पे ना थे। बीवी होने के नाते दिल में ख्याल आया, शायद किसी दूसरी जोजा के पास ना चले गए हों। मैं उठ के बाहर निकली, देखा अल्लाह के नबी जा रहे, मैं भी आहिस्ता आहिस्ता पीछे चलने लग गई। दुनिया सो रही है, दुनिया आराम कर रही है, उम्मत नींद के मज़े ले रही है, और उम्मत का आका रात की तन्हाइयों में उठ के जाग रहा है। कहाँ मैं पीछे पीछे जा रही हूँ। मुस्तफ़ा मुसलमानों की कब्रों पे आते हैं, फौत हो जाने वाले मुसलमानों के लिए रात की तन्हाइयों में रब से रो रो के उनकी माफी का सवाल करते हैं। कितना दर्द है अपनी उम्मत का, कितना दर्द है कि लोग जहन्नम की आग से बच जाएं। एक यहूदी बच्चे के मरने की खबर मिलती है, उसके घर पे पहुंचते हैं, सरहाने पर बैठते हैं, कहते हैं गुलाम कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो। वो अपने बाबा को देखता है, बाप कहता है कह दे जो मोहम्मद करीम अबुल कासिम कह रहे हैं, कह दे। वो कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आपका चेहरा फूल की तरह खिल उठता है, दरवाजे की तरफ आते हैं, आखिरी हिचकी उसकी सुनाई देती है, जुबान मुबारक हरकत में आती है, अल्लाह तेरा शुक्र है मेरे जरिए एक जान तूने जहन्नम से और बचा ली। उम्मत का कितना गम है, उम्मत की कितनी फिक्र है, जहन्नम की आग से बचाने का कितना आपके दिल में दर्द है। अहले ताई पत्थर मार मार के जख्मी कर देते हैं, लहू लुहान कर देते हैं मुस्तफा अलैहिस्सलाम को। अपनी निगाहों को आसमान की तरफ बुलंद करते हैं, जिब्राइल को पाते हैं, पहाड़ों का फरिश्ता साथ लाया है, कहता है मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके रब ने आपके साथ आपकी कौम के सलूक को देख लिया है। फरिश्ता पहाड़ों का साथ आया है, इजाज़त हो इन दो पहाड़ों को उठाकर ताइफ वालों को पीस के रख देगा, इजाज़त दीजिए। कहा इनको पीसने की बात करने वाले, इन पे पहाड़ों को गिराने का तज़करा करने वाले, आज इन्होंने फातिमा के बाबा को मारा है, मुझे यकीन है इनको पीसने की बात ना करो, इन्होंने मेरी शरीयत को कबूल नहीं किया, इनकी पुश्तों से निकलने वाले ज़रूर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं।
वो जरूर इस कलमे का इकरार करेंगे, वो जरूर मेरी उम्मत में दाखिल होंगे। वो हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम जो अपनी उम्मत को फरमा कर गए, मैं तुम्हें एक ऐसी शरीयत पे छोड़ के जा रहा हूं, लैलुहा कनहारिहा सवा, जिसकी रात इतनी ही चमकती है जितना उसका दिन चमकता है। वो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी मोहब्बत, जिसका प्यार, उम्मत का दर्द, उसके बारे में कुरान गवाही देता है, लकद जाएकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे पास रसूल भेजा, नूर मिन नूरिल्लाह नहीं, तुम्हारे पास रसूल भेजा, मिन अनफुसिकुम, तुम्हारी जानों में से, तुम्हारी नस्ल में से, इंसानियत में से, औलाद आदम में से, तुम में से अल्लाह ने रसूल भेजा, अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम। इस रसूल की शान क्या है, इसका मकाम क्या है, तुम्हारा नुकसान इस पे बड़ा बुरा गुजरता है, तुम्हारा नुकसान भारी गुजरता है, तुम्हारी फलाह का हरीस है, ईमान लाने वालों के लिए शफीक है, रहीम है। मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत के दर्द का नजर अगर तारीख में देखना है तो इस वाक़े से देखो, आका को कितना पे अर्ज है अपनी उम्मत से, पूरी पूरी रात, पूरी पूरी रात मेरे हबीब जनाब मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आयत की तलावत करते हुए रो रो कर अपने अल्लाह को मनाते हुए पूरी रात गुजार देते हैं। और वो आयत क्या है, इन तुअज़्ज़िबहुम फइन्नहुम इबादुक, ऐ अल्लाह अगर तू इनको आज़ाब देगा तो ये तेरे बंदे हैं, व इन तग़फिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, और अल्लाह अगर तू इन्हें माफ़ कर देगा तो ग़ालिब हिकमत वाला है। उम्मत की माफ़ी के लिए सारी सारी रात रोते रहे, उनकी अपने अगले पिछले तो अल्लाह ने सारे ही माफ़ कर दिए थे। सैयदा आयशा फरमाती हैं, मुस्तफ़ा रब के सामने सजदों में ऐसे रोते जैसे बच्चा बिलखता है, ऐसे आवाज़ें आपके सीने से निकलती जैसे हंडिया के उबलने की आवाज़ आती है, अपने रब को मनाते हुए अपनी उम्मत के दर्द में सारी सारी रात इसी आयत को पढ़ते हुए गुजार देते। उम्मत का नबी करीम को कितना ख्याल था, अबू दाऊद में है, फरमाते हैं लौला अन अशुक अला उम्मती, अगर मुझे अपनी उम्मत की मुशक्क़त का ख्याल ना होता, उम्मत पे भारी पड़ने का ख्याल ना होता, लअमरतुहुम बिस्सिवाकि इंद कुल्लि सलात, मैं हर नमाज से पहले इनको मिसवाक करने का हुक्म देता। मिसवाक करना एक छोटी सी सुन्नत है मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। नबी फरमाते हैं यहाँ पर भी मुझे अपनी उम्मत का ख्याल है, और अगर उम्मत के दर्द का, मुशक्क़त का, परेशानी का ख्याल ना होता, मैं हुक्म देता, मिसवाक मुझे इतनी पसंद है कि मेरा हर उम्मती नमाज से पहले, वजू से पहले ये मिसवाक करे। तिरमजी में है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर मुझे उम्मत पे डर और मुशक्क़त का डर ना होता, लअमरतुहुम बितअख़ीर अल-इशा इला थुलुथिल लैल, मैं इन्हें हुक्म देता कि नमाज इशा को ताखीर से पढ़ा करो। मैंने इसका हुक्म क्यों नहीं दिया, इसे फ़र्ज क्यों नहीं करार दिया, कहीं मेरी उम्मत पे भारी ना पड़ जाए। मेरे नबी ने तरावी पढ़ाई थी एक रात, दूसरी रात भी पढ़ाई थी, तीसरी रात भी पढ़ाई थी, मेरे नबी के साथी आए थे, अगली रात मुस्तफ़ा बाहर ना आए, ये आवाज़ें खांसते रहे, अपने मौजूद होने का एहसास दिलाते रहे, आका फजर के करीब बाहर आए, कहा मुझे पता था तुम बाहर आ गए हो, मैं तुम्हारे मौजूद होने के एहसास को पा चुका था, मैं इसलिए बाहर ना आया, तुम्हारे इस शौक़ और ज़ोक को देखकर कहीं अल्लाह इस तरावी की नमाज़ को तुम पे फ़र्ज़ ना करार दे दे और फिर मेरी उम्मत के लिए कहीं मुश्किल ना हो जाए। इसीलिए सहाबा फरमाते हैं, इसीलिए सहाबा फरमाते हैं रसूल करीम की वफात के बाद कि अल्लाह के नबी इस हाल में फौत हुए, आसमान पर उड़ने वाले परिंदों तक का इलम मोहम्मद हमें दे कर गए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी नबी के, मेरे प्यारे आका के दिल में उम्मत इस्लाम तुम्हारा दर्द कितना है, इस मंजर को सामने रखिए। हशर बपा होगा, क़यामत का दिन बपा होगा, हर नबी की जुबान पे एक ही सवाल होगा, अल्लाहुम्मा ला अस्अलुका इल्ला नफ्सी, अल्लाह आज मुझे सिर्फ अपनी जान का सवाल करना है। सैयदना आदम यही कहेंगे, इब्राहिम यही कहेंगे, मूसा यही कहेंगे, ईसा यही कहेंगे अलैहिस्सलाम, अल्लाह आज सिर्फ अपनी जान का सवाल करना है। ए मुस्तफ़ा को छोड़कर, मुस्तफ़ा के दर को छोड़कर अग़यार के दरों से हिदायत तलाश करने वालों, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन को छोड़कर लोगों के बनाए हुए दीन को लेने वालों,
काश तुमने मुस्तफ़ा के इन जुमलों को तो सुना होता, आका के इन फरामीन को अपने दिल में समाया होता। एक हस्ती होगी हशर के मैदान में, एक हस्ती, एक जात, वो अपनी जान का सवाल नहीं करेगी, खानवादे का सवाल नहीं करेगी, अपने अपने रिश्तेदारों का सवाल नहीं करेगी। उसकी जुबान हरकत करेगी, अर्श वाले के दरबार में उसका आवाज़ बुलंद होगा, तो वो कहेंगे या रब्बी उम्मती, अल्लाह आज तेरा रसूल रो रहा है अपनी उम्मत की माफी के लिए रो रहा है। ये तमाम दलाइल अपने सामने रखिए, इस उम्मत इस्लाम के लिए नबी की मोहब्बत, नबी का पत्थर खाना, नबी का माथा फड़वाना, नबी का दंदान शहीद करवाना, और ज़ख्मी होकर यह कहना यह कौम कैसे फला पाएगी जिसने अपने रसूल के माथे को ही फाड़ दिया, हालांकि इनका रसूल तो इनको जहन्नम से बचा के जन्नत में जाने की दावत देता है। अपनी बेटियों को घर बैठे हुए तलाक मिली तो उस गम को बर्दाश्त किया। लोगों, जिस नबी ने अस्तंजे के तरीके सिखाए, जिस नबी ने खाना खाने के तरीके सिखाए, जिस नबी ने किसी के दर पे जाकर दरवाज़ा बजाकर इजाज़त लेने के तरीके सिखाए, जो अपनी उम्मत के लिए इतना हरीस हो, ये कैसे मुमकिन है कि नबी के बाद कादियान में एक नबी ने आना हो और मोहम्मद उसकी खबर न दे के जाए? अकल वालों, अपनी अकल को इस्तेमाल तो करो। मुस्तफ़ा अलैहि सलातु वस्सलाम जो वजू के तरीके सिखा रहे, गुस्ले जनाबत के तरीके सिखा रहे, मियाँ बीवी के ताल्लुकात के तरीके सिखा रहे, अस्तंजे के तरीके, तहारत के तरीके सिखा रहे, कारोबार के तरीके सिखा रहे, बाजार में गए, गल्ले के अंदर हाथ डाला, ऊपर से खुश नीचे से गीला, इस मौजू पर खामोश ना रहे। फरमाया जिसने हमारे साथ मिलावट की वो हम में से नहीं। जो कारोबार के तरीके सिखाते हैं, जो जिंदगी का एक एक मसाला, छोटा छोटा मसाला बताते हैं, कैसे मुमकिन है कि उम्मत को इतने बड़े मसले से पर्दे में रखकर चले जाएं, अंधेरे में छोड़कर चले जाएं कि कादियान में एक नया नबी आना हो और मोहम्मद उसकी खबर ना दे के जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और खुद अपनी उम्मत को जहन्नम का ईंधन बनाकर चले जाए? क्योंकि सच्चा नबी हो और उसको ना माना जाए तो ना मानने वाले कहाँ जाएंगे? जहन्नम में। और नबी खुद फरमा रहे हैं मैं तुम्हें जहन्नम से बचाने के लिए तुम्हारी पुश्तों से पकड़ कर खींचता हूँ। फरमाया कोई ऐसा अमल नहीं जो तुम्हें जन्नत में लेके जा सकता हो, इल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अमल तुम्हें बता चुके हैं। कोई ऐसा अमल नहीं जिसकी वजह से तुम जहन्नम में जा सको, इल्ला के मुहम्मद रसूलुल्लाह उस अमल से डरा चुके हैं। छोटे छोटे मसलों से डराने वाले, छोटी छोटी बातों पे जन्नत की तरगीब देने वाले, इतने बड़े मसले कि एक सच्चे नबी ने कादियान में आना था लेकिन मुस्तफ़ा बताकर नहीं गए और उसको न मानने की वजह से उम्मत जहन्नम का ईंधन बने। खुद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी अपनी किताब तबलीग रिसालत सफ़ा 27 जिल्द 9 पर लिखता है, मेरा इनकार करने वाला जहन्नमी है। मिर्ज़ा की अगर इस बात को मान लिया जाए कि उसका इनकार करने वाला जहन्नमी है, तो मुस्तफा की अहदीस उठाओ, वो तो बोल बोल के सदा लगा लगा के बता रही है लोगों ला नबिया बादी, मेरे बाद नबी कोई नहीं कज़्ज़ाब होंगे, मेरे बाद नबी कोई नहीं दज्जाल होंगे, उस वक्त तक क़यामत कायम ना होगी जब तक 30 कज़्ज़ाब और दज्जाल जाहिर ना हो जाए। हर किसी का यही दावा होगा कि मैं नबी हूं, लोगों मैं आखिरी नबी हूं, ला नबिया बादी, मेरे बाद और कोई नबी नहीं है। ना तो अल्लाह के नबी ने इसकी खबर दी बल्कि कहा कि ज़ाब और दज्जाल तो होंगे, नबी नहीं होंगे। तिर्मिज़ी में है अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया रिसालत और नबूवत खत्म हो गई, रिसालत और नबूवत खत्म हो गई, फला रसूल बादी वला नबी, अब मेरे बाद ना रसूल है ना नबी है, ना रसूल है और ना नबी है, रिसालत और नबूवत खत्म हो चुकी है, अब मेरे बाद ना कोई रसूल आएगा ना कोई नबी आएगा। सही बुखारी में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मसली व मसल अल-अंबिया मिन कबली, मेरी और अंबिया जो मुझसे पहले गुजर गए उनकी मिसाल ऐसे हैं जैसे किसी शख्स ने एक घर बनाया हो फअहसनहु व अजमलहु इल्ला मौज़ई लबनतिन, उसने बेहतरीन कोठी बनाई, घर बनाया, सारी कोठी बड़ी खूबसूरत, बड़ी प्यारी, बड़ी अच्छी बनाई, एक ईंट की जगह खाली है। फजअल अन्नासु यतूफून बिही, लोग आते हैं उसको देखते हैं, उस बिल्डिंग को देख के खुश होते हैं और कहते क्या है
अगर यहाँ पे ये ईंट लग जाती तो कितना ही अच्छा होता। सारी कोठी बड़ी अच्छी है, सारा घर बड़ा प्यारा है, हर जाविये से अच्छा है, ये कोने में एक ईंट खाली की जगह है, अगर ये ईंट लग जाए तो इसकी खूबसूरती को चार चांद लग जाए। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं वो ईंट हूँ, मैं वो जो जगह बाकी थी उसको पुर करने वाला हूँ, वह अना खातमुन नबीयीन, और मैं नबियों के सिलसिले का इख्तिताम करने वाला हूँ, मैं आखिरी नबी हूँ। अंबिया के उस सिलसिले में जो एक जगह खाली थी वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पुर हो गई। सही मुस्लिम की रिवायत में है, फजितु फखतमतुल अंबिया, बस मैं आया और मैंने अंबिया के सिलसिले को ख़त्म कर दिया, अब मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई और नबी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में दो चीज़ें समझने वाली। आपने फरमाया फला रसूल बादी वला नबी, ना तो मेरे बाद कोई रसूल है और ना मेरे बाद कोई नबी है। अब रसूल और नबी में क्या फ़र्क है, और एक लफ्ज़ बादी, इसका मफहूम जानने के लिए आइए थोड़ा सा गौर करते हैं। खुद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी लिखता है कि खुदा ताला कुरान पाक में फरमाता है कि रसूल दुनिया में मुती और महकूम होकर नहीं आता, बल्कि वो मुता और सिर्फ अपनी वही का की तबाह करता है जो उस पर बज़रिया जिब्राइल नाजिल होती है। नबी की तारीफ़ करते हुए मिर्ज़ा लिखता है कि नबी के मायने सिर्फ ये हैं कि खुदा से खबर पाने वाला हो और उससे मुकालमे का शर्फ हासिल हो चुका हो। शरीयत लाना उसके लिए ज़रूरी नहीं और ना उसके लिए ये ज़रूरी है कि साहिब शरीयत रसूल का मुतबे ना हो। ना खुद शरीयत लाना ज़रूरी है और ना साहिब शरीयत नबी का मुतबे ना होना उसके लिए ज़रूरी है। ये रसूल और नबी की तारीफ के अंदर मिर्ज़ा कहता है। अब सोचिए, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ही की इन दो बातों से ये वादे हुआ कि रसूल साहिब शरीयत होता है और नबी साहिब शरीयत का मुतबे होना होता, और ना ही वो नई शरीयत अपने साथ लाता। इन दोनों मायनी को अगर सामने रखें तो हदीस के अल्फाज पे गौर करें, इस नतीजे पर पहुँचेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ना तो साहिब शरीयत नबी आ सकता है, नई शरीयत लेके साहिब शरीयत नबी आ सकता है, ना साहिब शरीयत के ताबे कोई नबी आ सकता है, क्योंकि आपने रसूल और नबी दोनों का इनकार किया है। ना रसूल है मेरे बाद और ना मेरे बाद नबी है, और आपने फरमाया फला रसूल बादी वला नबी, अब मेरे बाद ना कोई रसूल है ना नबी। बादी के कई मायनी हैं। नंबर एक, बाद बमाना गैर हाजिरी के भी आता है, गैर मौजूदगी, गैर हाजिरी। कुरान करीम खबर देता है, सुम्मा तखस्तुमुल इजला मिन बादी, फिर तुमने तजवीज़ कर लिया गौशाला को मूसा के बाद, यानी मूसा के पहाड़ पे चले जाने के बाद, गैर हाजिरी का मायना। दूसरा मायना बाद का, बमाने खात्मा, एंड होने के बाद, इस पर भी दलालत करता है, और इसकी दलील कुरान हकीम की ये आयत है, वलकद आतैना मूसा अल-किताब वक़फ़ैना मिन बादिही बिर-रुसुल, मूसा को हमने किताब दी, फिर इसके फौत हो जाने के बाद कई रसूल भेजे, उनके इख्तिताम के बाद फिर कई रसूल भेजे। तीसरा मायना बाद का, कभी मायन बाद में भी आता है, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हारून अलैहिस्सलाम को फौरन नबी बनाया गया। बाद का इतलाक कभी शरीयत और हकूमत के ख़त्म होने पर भी आता है, और उसकी दलील अल्लाह के कुरान से ये है, सुम्मा जअलनाकुम खलाइफा फिल अर्ज मिन बादिहिम, यानी इसकी हकूमत के बाद हमने तुम्हें ज़मीन का खलीफा बनाया। बाद के मायना पीछे के हैं, खा वो किसी सूरत में भी हो। इस तफसील के बाद हदीस का मायना बिल्कुल वादे हो गया कि आपको नबूवत अता होने के बाद ना तो फौरन बाद कोई और नबी आ सकता है, मोहम्मद करीम को नबूवत मिलने के ना तो फौरन बाद कोई नबी आ सकता है, ना आपकी ज़िंदगी में आ सकता है, ना मदीना मुनव्वरा से गैर हाजिरी की सूरत में आ सकता है, और ना नबी की वफात और रहलत के बाद आ सकता है, और शरीयत के ख़त्म होने का तो तसव्वुर ही नहीं है, क्योंकि शरीयत मुहम्मदिया क़यामत तक के लिए आई है। एक अरसा तक मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी खुद भी ख़त्म नबूवत का कायल रहा। एक अरसा तक, ये जितने हवाले दूंगा, कोई साहब चाहे तो मिर्ज़ा की असल किताबें हम उसको प्रोवाइड कर सकते हैं, ये हमारे पास मौजूद हैं। एक अरसे तक मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी खुद भी ख़त्म नबूवत का कायल रहा। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद लिखता है, अगर हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी के ज़हूर को जायज़ तस्लीम कर लें, अगर हम ये मान लें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई और नबी आ जाए और उसका आना जायज़ हो, तो हम वही नबूवत के दरवाज़ों को खोल देंगे जो कि बंद हो चुका है। ये किसी सुन्नी आलिम
सलफ़ी आलम की तहरीर नहीं पढ़ रहा हूँ, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की अपनी तहरीर जो उसने दावे नबूवत से पहले लिखी थी। वो कहता है अगर हम ये फ़र्ज़ कर लें, मान लें कि अब कोई और नबी भी आ सकता है, तो वही और नबूवत रिसालत का जो सिलसिला बंद हो चुका है हम उसको फिर दोबारा खोल देंगे। और ये ऐसी गलत बात है जो मुसलमानों पर मख्फी नहीं। और कोई नबी हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किस तरह आ सकता है जबकि आपके ज़रिए अम्बिया का सिलसिला ख़त्म हो गया है। मिर्ज़ा दूसरी जगह पर अपनी किताब में लिखता है मेरे लिए मुमकिन नहीं कि मैं दावा नबूवत करके इस्लाम से खारिज हो जाऊं। आज अगर हम कहते हैं कि इस्लाम की नबी करीम की नबूवत के बाद दावा नबूवत करने वाला काफिर है, तो इसकी दलील शरीयत के दलाइल अपनी जगह पे मिर्ज़ा खुद अपनी साबका तहरीर में खुद लिखता है कि मेरे लिए मुमकिन नहीं कि मैं दावा नबूवत करके इस्लाम से खारिज हो जाऊं, कौम कुफार से जा मिलूं, मैं कैसे नबूवत का दावा कर सकता हूं जबकि मैं मुसलमान हूं। मिर्ज़ा तीसरी जगह पे लिखता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मुद्दई नबूवत और रिसालत को झूठा मानता हूं, काफिर जानता हूं, मेरा यकीन है वही ये रिसालत आदम अलैहि सलाम से शुरू हुई और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हुई। तबलीग रिसालत सफ़ा 20 और 21 जिल्द नंबर 3। मिर्ज़ा नबूवत के ऐलान से पहले अपनी तहरीरों में अपनी किताबों में तस्लीम करता है कि मोहम्मद करीम के बाद कोई नबी नहीं आ सकते, मैं मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद किसी और नबी को का दावा करने वाले को झूठा भी मानता हूँ, काफिर भी मानता हूँ, अगर मैं खुद नबूवत का दावा करूँ तो मैं कौम कुफार से जा मिलूँगा, मैं मुसलमान नहीं रहूँगा। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद लिखता है मैं जनाब खातमुल अंबिया की ख़त्म नबूवत का कायल हूँ और जो शख्स ख़त्म नबूवत का मुनकर हो इसको बेदीन दारा इस्लाम से खारिज समझता हूँ। तबलीग रिसालत सफ़ा 44। मिर्ज़ा अपनी एक और किताब आसमानी फैसला सफ़ा 25 पर लिखता है ए मुसलमानों, ए लोगों, ए मुसलमानों की ज़ुर्रियत कहलाने वालों, दुश्मन कुरान ना बनो, खातमुल नबीयीन के बाद वही नबूवत का सिलसिला जारी ना करो, उस खुदा से शर्म करो जिसके सामने हाजिर किया जाओगे। मुसलमान कहलाने वालों शर्म करो, सिलसिला वही और नबूवत के दरवाजे को ना खोलो, क़यामत के दिन तुम अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे, ये क्या करने लगे हो। मिर्ज़ा लिखता है असल हकीकत जिसकी मैं गवाही देता हूं ये है कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुल अंबिया हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, ना नया ना पुराना, बल्कि हजूर के बाद नबूवत का दावा करने वाला काफिर है। ये आपने दलाइल सुने किसकी जुबान से? मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की जुबान से। मिर्ज़ा अपनी किताब तबलीग रिसालत सफा 302 जिल्द 6 पे लिखता है मैं हर नबूवत के दावेदार को लानती समझता हूँ, वो लानत का मुस्तहिक है जो नबूवत का ऐलान करे। इन हवाला जात से जो हमने किसी मुसलमान आलिम की किताब से नहीं दिए बल्कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की अपनी किताबों से पेश किए, इससे साबित होता है कि सिलसिला नबूवत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ, सैयदना मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ। आइए, ये तो तस्वीर का एक रुख था, तस्वीर का दूसरा रुख भी आपको दिखाऊं। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी नबूवत का दावा करते हुए अपनी किताब हकीकतुल वही पर लिखता है मैं उस खुदा की कसम खाकर कहता हूं जिसके हाथ में मेरी जान है कि उसने मुझे भेजा है, उसने मेरा नाम नबी रखा है। अभी आप पहले क्या सुन रहे थे? नबूवत का ऐलान करने वाला कौन है? काफिर है, कौम कुफार से मिलने वाला है, लानती है, हैं जहन्मी है, मरदूद है। ये फतवे किसने लगाए? शरीयत के दलाइल अपनी जगह पे, अकलमंदो अकल के नाखून लो। मिर्ज़ा साहब अपनी किताब में खुद तस्लीम कर रहे हैं मेरे लिए जायज नहीं कि मैं नबूवत का ऐलान करके कौम कुफार से जा मिलूं, और खुद अपनी किताब के अंदर लिखता है कि उस अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं जिसके हाथ में मेरी जान है, उसने मुझे भेजा है और उसने मेरा नाम नबी रखा है। तो मिर्ज़ा अपने फतवों के मुताबिक, हमारे फतवे बाद में आएंगे, मिर्ज़ा अपने फतवों के मुताबिक काफिर भी है, लानती भी है, जहन्मी भी है, कौम कुफार में से भी है। ये हमने फतवा नहीं लगाया, कोई हमारा जुमला सुने
और उसके जिस्म में आग लगे तो मिर्जा की अपनी किताबों को पढ़ ले, ये फतवे उसने खुद दिए। और यहां पर वो दावा कर रहा है कि मैं नबी हूं। मिर्जा लिखता है कि मैं खुदा के हुक्म के मुवाफिक नबी हूं, अगर मैं इससे इनकार करूं तो मैं गुनाहगार होगा, और जिस हालत में खुदा मेरा नाम नबी रखता है मैं क्यों कर इनकार कर सकता हूं। मैं इस पर कायम हूं उस वक्त तक जब तक मैं दुनिया से गुजर ना जाऊं। अल्लाह ने मेरा नाम नबी रखा है, अल्लाह ने मुझे नबुवत दी है, अगर मैं इनकार करूं अल्लाह की दी हुई नबुवत का तो गुनहगार होऊंगा। ये मिर्जा साहब कह रहे हैं, और इससे पहले यही मिर्जा कह कर गया कि जो नबुवत का दावा करे वो काफिर है, वो मलऊन है, उस पर लानत है। मिर्जा लिखता है दाफिर बला सफा 11 पर, सच्चा खुदा वो है जिसने कादियान में अपना रसूल भेजा। यानी अगर कोई कादियान में आने वाले रसूल का इनकार करे तो वो हकीकत में अल्लाह का इनकार कर रहा है। सच्चा खुदा वो है जिसने कादियान में रसूल भेजा, और जिसने मदीना में रसूल भेजा वो कौन है? बड़ा प्यारा मुनादरा है मिर्जा का मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी रहिमहुल्लाह से। मुनादरे में वो कहने लगा कि वो जो कुरान पाक में आता है ना, ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने बशारत दी, सयाती मिन बादी इस्मुहु अहमद, मेरे बाद एक नबी आने वाला है और उसका नाम अहमद है, तो मैं वो अहमद हूँ जिसकी बशारत कुरान में दी गई। अल्लाह ने शेख सनाउल्लाह रहिमहुल्लाह को मुनादरे के अंदर एक बड़ा फ़न अता किया था, फौरन अकली दलील से उसका मुंह बंद कर देना ये उनका बहुत बड़ा मलका था। कहा मिर्जा तेरा नाम है गुलाम अहमद, तेरा नाम है गुलाम अहमद, कुरान में जिसकी बशारत है उसका नाम क्या है? अहमद। तो तेरे ऊपर तो ये दलील फिट नहीं होती। कहा यही तो आप समझते नहीं हो मारिफत की बात, असल में मैं गुलाम अहमद तो था लेकिन मैंने अहमद की गुलामी की गुलामी की गुलामी की, इतनी गुलामी की कि मैं खुद अहमद बन गया। हैं, ये असल में सूफिया से लिया इसने, सूफिया करते हैं ना फना फी शेख फना फी रसूल और आखिर में फना फल्ला, करते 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 एक सूफी लिखता है 40 साल तक मैं रब को तलाश करता था, अपने आप को पाता था, अब उस 40 साल के बाद मैं अपने आप को तलाश करता हूं तो अल्लाह को पाता हूं। वो कहते हैं मैंने इतनी गुलामी की अहमद की, इतनी गुलामी की, हक अदा कर दिया गुलामी का, खुद अहमद बन गया। शेख सनाउल्लाह रहिमहुल्लाह कहने लगे तेरी बात ठीक है, मेरा नाम क्या है? का आपका नाम है सनाउल्लाह। का यही तो तू समझा नहीं, मैंने अल्लाह की इतनी सना की इतनी सना की इतनी सना की, मैं खुद अल्लाह बन गया। तो कहने लगा कि देखो आपके अल्लाह बन जाने से मेरे दावे का इनकार तो नहीं हुआ, मेरा दावा था कि मैं अहमद बन गया। अगर मैं मान भी लूं कि आप अल्लाह की सना कर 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 के वना फिल्ला आखिर में अल्लाह के मकाम पे पहुंच गए तो मेरे दावे का इनकार नहीं। कहा तूने मान लिया ना कि मैं सना कर कर के, जैसे मैंने माना कि तू गुलामी कर कर के अहमद बना, तूने मान लिया कि मैं सना कर कर के खुद अल्लाह बना? कहा हाँ मान लिया। कहा नबी कौन भेजता है? कहा अल्लाह। कहा तुझे मैंने भेजा ही, तू आया कहाँ से? मैंने तो तुझे नहीं भेजा। अगर तू गुलामी करके अहमद बना तो मैं सना करके अल्लाह बना, मैंने तुझे नहीं भेजा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो वो कहता है कि सच्चा खुदा वो है जिसने कादियान में रसूल भेजा, मैं रसूल हूं, मैं नबी हूं, कादियान में अपना रसूल भेजा। मिर्जा गुलाम अहमद अपनी किताब हकीकतुल वही सफा 391 पर लिखता है जिस कदर मुझसे पहले औलिया अब्दाल और अक्ताब इस उम्मत में गुजरे हैं इनको ये हिस्सा कसीर नेमत का नहीं मिला, बस इस वजह से नबी का नाम पाने के लिए मैं ही मखसूस किया गया हूं, दूसरे लोग इसके मुस्तहिक नहीं हुए। गौस कुतुब अब्दाल इस उम्मत में जो गुजरे हैं, जो चीज मुझे मिली है वो उनको नहीं मिली, इसलिए सिर्फ मेरा नाम नबी रखा गया, किसी और का नाम नबी नहीं रखा गया। मिर्जा लिखता है मैं कोई नया नबी नहीं हूं, मुझसे पहले सैकड़ों अंबिया आ चुके हैं। अभी वो कह रहा था कि जो नबुवत का दावा करे वो काफिर है, और तस्वीर का दूसरा रुख क्या है? कहता है मैं कोई नया नबी नहीं हूं, मुझसे पहले सैकड़ों अंबिया आ चुके हैं। आइए जरा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद के अल्फाज सुनिए जो अनवारे खिलाफत पर हैं। वो कहता है अगर मेरी गर्दन के दोनों तरफ तलवार रख दी जाए और मुझे कहा जाए कि तुम ये कहो कि आ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, तो मैं उसे कहूंगा कि तू झूठा है, तू कज़्ज़ाब है, आपके बाद नबी आ सकते हैं और जरूर आ सकते। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं
ला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं। और मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद कह रहा है मेरी गर्दन पे अगर तलवार भी रखोगे तो मैं कहूंगा नबी आ सकते हैं। हम कहते हैं मिर्जा तेरी बात को जब हमने मुस्तफा के जुमलों से तोला तो वहां से हमें खबर मिली कि आएंगे लेकिन आने वाले नबी नहीं होंगे, कज़्ज़ाब और दज्जाल होंगे। नबी आमना का लाल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। मिर्जा महमूद मजीद लिखता है, मैं पब्लिक और हुकाम की इतला के लिए ये बात वाजे कर देना चाहता हूँ कि हजरत मसीह मौऊद को अल्लाह ताला का मुकद्दस नबी बनी नोए इंसान का निजात दहिंदा बनाकर भेजा गया है। पब्लिक भी सुन ले, हुकाम भी सुन ले कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ये इंसानियत की तरफ नबी बनाकर भेजा गया, मुकद्दस नबी है और इंसानियत का निजात दहिंदा है। ताज्जुब है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पर, एक तरफ नबूवत के दावेदार को काफिर कह रहा है, कज़्ज़ाब कह रहा है, दायरा इस्लाम से खारिज मान रहा है, लानती करार दे रहा है और दूसरी तरफ खुद ही नबूवत का दावा भी करता है। क्या ये तजाद बयानी नहीं है? क्या ये झूठे होने की निशानी नहीं है? जो झूठा इंसान होता है, जो कज़्ज़ाब होता है, उसकी बात में कभी भी एक कलाम नहीं होगा उसकी गुफ्तगू में, कभी वो कुछ कहेगा और कभी वो कुछ कहेगा। ये झूठे होने की निशानी के लिए काफ़ी है कि इंसान के कलाम में तजाद हो। ये जुमला मैं नहीं कह रहा, ये जुमला खुद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी कहता है। सुनिए अपनी किताब हकीकतुल वही सफ़ा 184 पे मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है, एक शख्स की हालत, इस शख्स की हालत एक मखबूतुल हवास इंसान की है जो अपने कलाम में खुला तनाकुज रखे, एक बात कुछ कहे एक बात कुछ कहे, उसकी अपनी बातें आपस में टकरा रही हो। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मानता है कि ऐसा शख्स पागल है, मेंटल केस है, उसके हवास उसकी होश ठिकाने पे नहीं है। मिर्जा बराहीन अहमदिया सफा 112 जिल्द 5 पे लिखता है, झूठे इंसान के कलाम में तनाकुद होता है। जादू वो जो सर चढ़ के बोले, हमने आपको कुरान और हदीस के दलाइल दिए, वो अपनी जगह पे। मिर्जा गुलाम अहमद की किताबों से एक चीज क्या साबित की कि वो नबूवत का दावा करने वाले को काफिर, मलऊन, लानती, दायरा इस्लाम से खारिज, कौम कुफार का शख्स मानता है, दूसरी तरफ खुद यही सारे दावे करता है, और तीसरा हवाला भी उसी की किताबों का, वो कहता है पागल है, मेंटल केस है, झूठा है वो आदमी जिसके कलाम में टकराव हो। तो अगर आज मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को झूठा कहा जाए तो उसकी अपनी किताबों से ये बात साबित है, उसके अपने दावों से साबित है, वो खुद अपने आप को कज़्ज़ाब और झूठा कह रहा है, अपने आप को पागल कह रहा है कि अगर किसी के कलाम में तनाकुद हो ये झूठा होने के लिए काफ़ी है और पागल होने के लिए काफ़ी है। इस पर मिर्जा की जुर्रत का इजहार देखिए कि एक तरफ अपनी नबूवत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का मजहर ख्याल करता है कि कमाल नबूवत, मुस्तफ़ा की कमाल नबूवत का मजहर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है। लिखता है, अगर कोई शख्स ये कहे जब नबूवत ख़त्म हो चुकी तो इस उम्मत में नबी किस तरह हो सकता है, तो इसका जवाब ये है कि खुदा ताला ने इस बंदे का नाम इसलिए नबी रखा कि सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत का कमाल उम्मत के कमाल के सबूत के बगैर हरगिज साबित नहीं होता। नबी करीम की नबूवत का कमाल, आपकी इज्जत का कमाल, जब तक उम्मत के अंदर भी ऐसा ही कमाल ना हो तो अल्लाह के नबी का कमाल साबित नहीं होता, और इसके बगैर महज दावा ही दावा है जो अहले अकल के नज़दीक बेदलील है। किसी फर्द पर ख़त्म नबूवत होने की यही मायनी है कि कमालात नबूवत इस पर ख़त्म है, और नबी के बड़े कमालात में से नबी का फैज़ पहुँचाने में कामिल होना है, और ये जब तक इस उम्मत में इसका नमूना ना पाया जाए साबित नहीं होता। नबी के कमालात, नबी की शान साबित नहीं होती जब तक उसकी उम्मत में से उसी शान का बंदा ना हो। तो नबूवत का दावा, नबी के कमाल का दावा सिर्फ दावा ही दावा है। मिर्जा कादियानी के इस कलाम से वाज़ेह होता है कि नबी करीम की नबूवत का कलाम साबित करने के लिए ये असूल तराशा गया है कि उम्मत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना पाया जाना ज़रूरी है, जिसका लाजमी नतीजा है कि 1300 साल तक आज तक कोई नबी का नमूना आप जैसा उम्मत के अंदर
आपकी कमालात को साबित करने वाला इस मकाम वाला ना है और ना आपका कमाल साबित होता रहा, दुनिया महज बेअक्ली में आपको खातिमुन नबीयीन तस्लीम करती रही। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अपनी शान अपना मकाम इतना बुलंद कर रहा है कि मैं, मुझे जो ये मकाम मिला है रसूलुल्लाह के कमालात को साबित करने के लिए मिला है। हम सवाल करते हैं कि सहाबा कराम, अकाबिर उम्मत, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, सहाबा ताबईन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, अकाबिर उम्मत माअदल्लाह सारे के सारे बेवकूफ़ और बेअक़ल थे कि नबी का कमाल साबित नहीं हो रहा था लिहाजा नहीं नबी का आना ज़रूरी हुआ? अरे नबी का कमाल देखना हो मुस्तफ़ा अलैहि सलाम के शागिर्दों को देख लो। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर मेरे बाद नबूवत बाकी रहनी होती खत्ताब का बेटा नबी बन के आता, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा ये नबी बनकर आता, अगर मेरे बाद नबूवत बाकी रहनी होती मेरे बाद नबूवत का दरवाजा बंद हो गया है। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम फरमाते हैं, मुझे दूध का प्याला दिया गया, मैंने उसको पिया, जो बाकी बचा मैंने उमर को पिलाया। सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी ताबीर क्या है? कहा, वो दूध इलम था जो मुझे दिया गया, मेरा बचा हुआ इलम उमर को दिया गया। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के सहाबी की शान, इसका मकाम, मोमिनों की माँ कहती हैं कुरान हमारे बिस्तर पे उतरता था, उमर की राह से उतरता था, किसी मसले में उमर कलाम करता था, रब उसको कुरान बना देता था। ये उमर ही तो थे जिसने कहा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपके घरों में, आपके घर में आते हैं, अच्छे बुरे भी आते हैं, अपनी अजवाज को, हमारी माओं को पर्दे का हुक्म क्यों नहीं दे देते? कहा, उमर ये पर्दे का हुक्म नाजिल करने वाला तो अर्श वाला है। इधर उमर की ज़ुबान से जुमले निकल रहे हैं कि पर्दे का हुक्म जारी कर दीजिए, अर्श वाला उमर के कलाम पे आसमान से पर्दे का हुक्म नाजिल कर देता है। अरे क्या ये उमर ना थे जिसने कहा था मकाम इब्राहिम पे दो रकत पढ़ने का जी चाहता है? क्या आसमान से वही ना आई थी? क्या ये उमर ना थे जिसने कहा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बदर के कैदी आए हैं, इनसे जिजिया ना लो, मेरे हवाले करो, उस्मान के हवाले करो, अबू बकर के उसके हवाले करो, आज हम अपने रिश्तेदारों की गर्दनें काट कर ऐलान करें हम मोहम्मद के मानने वाले हैं और जो मोहम्मद का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या ये उमर ने ना कहा था? क्या फिर मुस्तफ़ा रो ना रहे थे? उमर ने आके ना पूछा था मेरे आका क्यों रो रहे हैं? कहा, उमर जो तूने धरती पे कहा था अर्श वाले ने आसमान से कहा था। ये उमर थे जो जमीन पे चलते हुए गुफ्तगू करते थे और कितनी ही बार आसमान वाला वो ऑर्डर जारी कर देता था। इसीलिए मुस्तफा ने फरमाया था, मेरे बाद अगर नबूवत जारी रहनी होती तो उमर ये फारूक आजम बनकर ना आता, ये नबी बनकर आता। मेरे नबी का कमाल कि अबू बकर की हस्ती से साबित ना होता था। वो अबू बकर उमर जिसके बारे में खुद मुस्तफ़ा फरमाते हैं, अबू बकर उमर तुमसे बेहतर आदमी पर अल्लाह का सूरज तलू ही नहीं हुआ। अंबिया के बाद जो शान तुमको मिली है वो किसी और को? ये झूठा असूल तराशते हो कि मिर्जा को नबी इसलिए बनाया गया, इसको कमालात इसलिए दिए गए ताकि रसूलुल्लाह की कमाल नबूवत पर दलील ये मिर्जा बने। मेरे नबी के सहाबा निकले थे जिहाद के लिए, निकले थे ईसाई राहबरों के पीछे चलने वालों ने मेरे नबी के सहाबा के चेहरों को देखा था तो कहा था, अल्लाह की कसम इनके चेहरों पे जो नूर है वो हमारे राहिबों के चेहरे पे नहीं है। जिनके ईमान की गवाही, जिनकी सदाकत की गवाही कुफार ने भी दी। सैयदना उमर जा रहे थे और जब चाबियां लेने के लिए पहुंचे थे, बारी गुलाम की सवारी करने की थी, उमर की रस्सी पकड़ने की थी। गुलाम ने कहा था, अमीरुल मोमिनीन कुफार के इलाके में दाखिल हो रहे हैं, आप सवारी करें, खादिम लगाम पकड़ेगा। कहा था, नहीं बारी तेरी है,
अब तू सवारी करेगा, अमीरुल मोमिनीन तेरी लगाम पकड़ के, ऊँट की मुहार पकड़ के आगे चले गए। ईसाइयों ने पूछा था, ये जो आ रहा है ऊँट, ऊँट का सवार, ये खबर देने के लिए आ रहा है कि पीछे खलीफतुल मुस्लिमीन आ रहे हैं? कहा नहीं, ये खुद खलीफा आ रहा है। कहा जो ये ऊँट पे सवार है, ये तुम्हारा खलीफा है? कहा ऊँट पे सवार खलीफे का गुलाम है, खलीफा मुहार पकड़ के चल रहा है। कहा जो अपने गुलामों से ये सलूक करता है, वो हमारे ऊपर कभी जुल्म नहीं करेगा। क्या मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन सहाबा को देखकर नबी की शान, नबी का मकाम, नबी के कमालात, नबी की इज्जत का पता नहीं चलता? जो आज 1300 साल के बाद ये दावा किया गया कि मिर्जा को ये मकाम इसलिए मिला है कि मिर्जा के कमालात को देखकर मुस्तफा के कमालात की तस्दीक हो जाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। खुद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी 1901 से पहले बेअकल था कि वो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल साबित नहीं हो रहा था, और उसके बावजूद मिर्ज़ा कह रहा था नबुवत का दावा करने वाला काफिर है, नबुवत का दावा करने वाला झूठा है, नबुवत का दावा करने वाला लानती है, नबुवत का दावा करने वाला कौम कुफार में से है। 1901 से पहले पहले तो मिर्ज़ा खुद इन बातों को तस्लीम कर रहा था। क्या उस वक़्त वो बेअक़ल था जो उसने कानून उस वक़्त बनाया, वही कानून अपने हाथों से तोड़ा? लोगों याद रखिएगा, मिर्ज़ाइयत मुसलमानों का फ़िरका नहीं है, मुस्तकिल उम्मत है। मिर्ज़ाइयत मुसलमानों का गिरोह नहीं है, बाकायदा उम्मत है, मुस्तकिल मजहब है, मुस्तकिल उम्मत है। इनका उम्मत मुहम्मदिया से चंद मसलों में इख्तलाफ नहीं है, दीन मुहम्मद से इख्तलाफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तयशुदा असूल है, उम्मत का वजूद नबी के वजूद से साबित होता है। जब कोई किसी नबी को मानता है तो वो उस नबी की उम्मत करार पाता है। गौर कीजिए, एक आदमी यहूदी क्यों है? इसलिए कि वो मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम को नबी मानता है, इसलिए यहूदी है ना। अगर वो यहूदियत को छोड़कर ईसा अलैहि सलाम को नबी मान ले और ईसाइयत इख्तियार कर ले, तो अब क्या कहा जाएगा कि वो यहूदियत का फ़िरका है, या मुस्तकिल उसे उम्मत नसारा में से शामिल किया जाएगा? क्योंकि वो मूसा अलैहि सलाम को छोड़कर एक मुस्तकिल नबी को मान चुका है। अगर वो ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम की नबुवत पे ईमान लाने के बाद फिर मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत पर ईमान ले आए, तो क्या कहा जाएगा कि वो इस्लाम में दाखिल हुआ और इस्लाम ईसाइयत का फ़िरका है, इस्लाम ईसाइयत की ज़ेली शाख है, इस्लाम ईसाइयत का नया मॉडल है? नहीं, बल्कि ये कहा जाएगा कि ये उम्मत नसारा से निकलकर उम्मत मोहम्मद में शामिल हो गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों? क्योंकि उसने मुस्तकिल एक और नबी को तस्लीम किया है। जब वो यहूदियत को छोड़ता है, अब वो यहूदी नहीं रहा, ईसाई बन गया। जब वो ईसाइयत को छोड़ के नबी का कलमा पढ़ता है, अब वो ईसाई नहीं रहा बल्कि मुहम्मदी बन गया, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फ़र्द बन गया। अब ना उसे यहूदियत में शामिल करना जायज़ है, ना उसे ईसाइयत में शामिल करना जायज़ है, बल्कि दोनों उम्मतों से निकल के वो चूँकि एक मुस्तकिल नबी पर ईमान लाया है, तो वो एक नई उम्मत में दाखिल हुआ और वह उम्मत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब उसे मुसलमान होने वाले को ना यहूदी कह सकते हैं, ना ईसाई कह सकते हैं, ना यहूदियत और ईसाइयत का फ़िरका कह सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह इस्लाम के आने के बाद मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत को तस्लीम करने के बाद अगर कोई इंसान किसी और नबी को तस्लीम कर लेता है, तो जिस तरह यहूदियत को छोड़ के ईसाइयत इख्तियार करने वाला यहूदी ना रहा बल्कि बाकायदा ईसाई बना, मोहम्मद के बाद अगर कोई किसी और नबी को तस्लीम करता है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत के बाद, फिर वो इस्लाम का फ़िरका नहीं रहेगा, वो इस्लाम की शाख नहीं रहेगी, वो इस्लाम का नया मॉडल करार नहीं पाएगा, बल्कि वो इस्लाम से निकलकर उम्मत मुहम्मदिया से निकलकर नए नबी को मानकर पूरी उम्मत में दाखिल हो चुका है। वो उम्मत इस्लाम के अलावा कोई और उम्मत है। यहाँ सिर्फ चंद अकायद में इत्तेहाद होना दलील नहीं है कि ये उसी उम्मत में बाकी है। धोखा देते हैं कि देखिए जी वो तो नमाज भी पढ़ते हैं, वो रोज़ा भी रखते हैं,
पाकिस्तान से जो पासपोर्ट उनका बनता है वो तो काफिर का बनता है, लेकिन जिन अंग्रेज़ों की पैदावार हैं वो तो उनको मुसलमान का पासपोर्ट देते हैं, वहाँ के पासपोर्ट पे वो चोरी छुपे उमरा हज करने भी आते हैं। तो नमाज़ पढ़ना, रोज़ा रखना, हज करना, ये चंद इबादात जैसी हमारी हैं वैसी उनकी है, मिलती जुलती हैं, लिहाजा वो मुसलमानों की ही एक शाख है, क्योंकि चंद अकायद मिल रहे हैं, चंद अकायद के इत्तफाक होने से वो उम्मत मुहम्मदिया में शामिल नहीं होते, क्योंकि मुहम्मद करीम के आने के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने मुस्तकिल एक नबी की नबूवत को माना है, जब उसकी नबूवत को माना तो उसकी उम्मत में शामिल हुए। चंद अकायद का इत्तफाक उनको सबका उम्मत पर बरकरार नहीं रखता, वगरना ईसाइत को यहूदियत से अलग करने के क्या माने, इसी तरह इस्लाम ईसाइयत से मुख्तलिफ क्यों हुआ, हालांकि कुरान हकीम खबर देता है इन हादा लफी सुहुफिल उला सुहुफ इब्राहीम व मूसा, ये मज़मून अगले सहीफों में भी है, इब्राहीम और मूसा के सहीफों में। दीन तो अंबिया को जो दिया गया वो एक है, कुरान हकीम खबर देता है शर अलकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही नूहं वल्लजी औहैना इलैक व मा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, अल्लाह ने तुम लोगों के लिए जो दीन भेजा है इसकी नसीहत इसकी वही, तो नूह को इसका हुक्म दिया जिसको हमने आपके पास वही के जरिए नाजिल किया, जिसका हमने इब्राहीम मूसा और ईसा को हुक्म दिया, ये अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ दीन, ये तो एक दीन है, अंबिया पर जो शरीयत आई है दीन तो एक है, दीन तौहीद। अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को एक ही दीन दिया, जैसा कि सबका आयात से जाहिर हुआ, लेकिन इसके बावजूद अंबिया की पैरवी करने में उम्मतें मुख्तलिफ हुई, मुख्तलिफ नामों से मशहूर हुई, मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले यहूदी, ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले ईसाई, मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले मोहम्मदी उम्मत कहलाए। इसी तरह आज अगर कोई शख्स मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी को तस्लीम करे वो मुसलमान नहीं बल्कि उस नबी का पैरोकार है और उसका उम्मती है। ये असूल जो मैंने आपके सामने रखा यही असूल खुद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी भी बयान करता है, सेम यही अल्फाज सुनिए, अपनी किताब आईना कमालात सफा 344 पे बयान करता है, जो शख्स नबूवत का दावा करे इस दावे में ज़रूरी है कि वो खुदा ताला की हस्ती का करार करे और नीज ये भी कहे कि खुदा की तरफ से मेरे पर वही नाजिल होती है, नीज अल्लाह की मखलूक को वो कलाम भी सुना दे जो उस पर खुदा ताला की तरफ से नाजिल हुआ है और एक उम्मत बना दे जो उसको नबी समझती हो और उसकी किताब को अल्लाह की किताब जानती हो। ये असूल कौन बयान कर रहा है, खुद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, कि जो अपने आप को नबी समझे अपनी नबूवत का दावा करे फिर वो लोगों को पैगाम दे कि मैं अल्लाह का नबी हूं, अल्लाह का मुझ पर कलाम नाजिल होता है, मुझ पर कलाम आता है, अल्लाह की किताब को लोगों तक पहुंचाए और उन लोगों को मुस्तकिल एक उम्मत बनाए जो उसको नबी मान चुकी है। इस बुनियादी असूली बात को समझ लेने के बाद यह फैसला करना मुश्किल नहीं कि कादियानियत मुसलमानों से अलहदा एक उम्मत और एक मुस्तकिल मजहब है, बल्कि वो खुद इस बात का ऐलान करते हुए नजर आते हैं कि हमारा मुसलमानों से किसी बुनियाद पर इत्तफाक और इत्तहाद नहीं। मिर्जा बशीरुद्दीन जुमे के खुतबे में ऐलान करता है कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुंह से निकले हुए अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे हैं। मिर्जा बशीर के अल्फाज सुनिए जो अपने नबी से नकल करता है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे हैं, आपने फरमाया ये गलत है कि दूसरे लोगों से हमारा इख्तलाफ सिर्फ वफात मसीह और चंद मसाइल पे है। मिर्जा कादियानी का बेटा बशीर तस्लीम कर रहा है कि ये गलत है, ये गलत है। मिर्जा कादियानी ने कहा कि हमारा मुसलमानों से इख्तलाफ वफात मसीह या चंद मसाइल पर है। हकीकत ये है कि मिर्जा ने कहा अल्लाह ताला की जात, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, गर्ज़ आपने तफसील से बताया कि एक एक चीज में हमें इनसे इख्तलाफ है। कौन कह रहा है, मिर्जा बशीर नकल कर रहा है किसका कलाम, गुलाम अहमद कादियानी का, कि हमारा मुसलमानों से किस किस मसले पे इख्तलाफ है। फिर सुनिए, अल्लाह की जात पे इख्तलाफ, रसूलुल्लाह पे इख्तलाफ, कुरान पे इख्तलाफ, नमाज पे इख्तलाफ, रोजे पे इख्तलाफ, हज पे इख्तलाफ, जकात पे इख्तलाफ,
गर्ज आपने तफसील से बताया, एक एक चीज में हमारा इनसे इख्तलाफ है। अल-फ़ज़ल 30 जुलाई 1931। अब अल्लाह के बताओ, जो शरीयत में रब के बयान करदा मकाम से इख्तलाफ करे वो मुसलमान हो सकता है? जो मकाम मुस्तफा से इख्तलाफ करे वो मुसलमान हो सकता है? इसने तो एक एक चीज का जिक्र किया, और मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु वर्दा ने कहा था, ये ज़कात का इनकार करने वाले, मैं इनसे जंग करूंगा, अगर तुम सारे लौट जाओगे मैं अकेला जंग करूंगा। कहने वाले ने कहा, आयशा के बाबा तू उनसे जंग करेगा जो नमाज पढ़ते हैं? कहा, मैं उनसे जंग करूंगा जो नमाज और ज़कात में फर्क करते हैं। अल्लाह की कसम, एक रस्सी जो ये मुस्तफा को दिया करते थे, अगर अबू बकर से रोकेंगे मैं उस एक रस्सी को लेने के लिए किताल करूंगा। अल्लाह का वास्ता देकर सवाल करता हूं, ऐ उम्मत इस्लाम, अबू बकर सिद्दीक उनको मुसलमान समझ के लड़ रहे थे या काफिर समझ के? काफिर समझ के, इस्लाम की एक चीज से इख्तलाफ करते हुए, एक का इनकार करते हुए कुफार समझ के जंग की। और यहां मिर्जा खुद कहता है, हमारा मुसलमानों से अल्लाह की जात पे इख्तलाफ है, मोहम्मद करीम पे इख्तलाफ है, कुरान पे इख्तलाफ है, नमाज पे इख्तलाफ है, रोजे पे इख्तलाफ है, हज पे इख्तलाफ है, ज़कात पे इख्तलाफ है। जिस तरह हमारी उम्मत उम्मत मोहम्मद अलैहिस्सलाम है, उनकी उम्मत उम्मत कादियान है, उम्मत कादियान का उम्मत मोहम्मद से मुकम्मल ही इख्तलाफ है। इसी इख्तलाफ के शोक में मिर्जा कादियानी ने के मानने वालों ने इस्लामी तकवीम के मुकाबले पे कादियानी तकवीम बनाई है। सुनिए जरा, इस्लामी तकवीम क्या है? मुहर्रम, सफर, रबी अव्वल, रबी उसानी, जमादी अव्वल, जमादी उसानी, रजब, शाबान, रमजान, शवाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहज। ये तकवीम किसकी है? उम्मत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उम्मत कादियान की तकवीम भी सुनिए, उनके महीनों का नाम सुनिए। मिर्जाई तकवीम, सुलह, तबलीग, अमान, शहादत, हिजरत, एहसान, वफा, जहूर, तबूक, अखा, नबूवत, फतह। अहमदिया डायरी के अंदर ये तकवीम मौजूद है कि उम्मत मुसलमान के मुकाबले पे उम्मत कादियान ने पूरी तकवीम इस्लामी तकवीम के मुकाबले पे बनाई है। उनका एक एक अमल, उनका एक एक अकीदा, उनका एक एक किरदार उम्मत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टकराता है। और यहां पर मैं एक और बात कहता चलूं, अगर उम्मत कादियान का मुसलमानों के अकायद से मुकम्मल इत्तफाक हो, अगर उम्मत कादियान का उम्मत मुस्तफा अलैहि सलाम से तमाम मसलों में मुकम्मल इत्तफाक हो, सिर्फ मेरे नबी की नबुव्वत का की खात्मियत का इनकार करने की वजह से अल्लाह की कसम वो इस्लाम से ऐसे निकले हुए हैं जैसे बाल गूंदे हुए आटे से निकल जाता है। उनके काफिर होने के लिए एक मसाला कि मोहम्मद करीम के बाद सच्चा नबी सच्चे अल्लाह ने कादियान में भेजा है, यही एक जुमला, यही एक अकीदा, यही एक मसाला उनको इस्लाम से निकालकर हमेशा की जहन्नम की वादी में धकेल देता है। वो तो खुद इकरार करते हैं, हमारा मुसलमानों से किसी मसले में इत्तफाक नहीं, बल्कि उम्मत इस्लाम के मुकाबले पे हमारा हर मसला अलग है। मैं कहता हूं, अगर हर मसला उम्मत इस्लाम से उम्मत कादियान का मिलता भी हो, सिर्फ एक मसले पर इख्तलाफ के मोहम्मद करीम के बाद वो किसी और को नबी जाने, नबी माने, उसकी नबुवत को तस्लीम करें, उसके लिए नबी का लफ्ज इस्तेमाल करें, उनके काफिर होने के लिए काफी है। अल्लाह ने तौफीक दी किसी और मुलाकात में, कादियान उम्मत का उम्मत मुस्तफ़ा से अकायद में क्या इख्तलाफ है, अल्लाह की ज़ात पर, मुस्तफ़ा की ज़ात पर, कुरान हकीम पर, उसको जिक्र करेंगे। एक बात कह के अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। उम्मत मोहम्मद करीम का ईमान है, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह का कोई बेटा, अल्लाह की कोई बीवी, अल्लाह की कोई औलाद नहीं है। ये उम्मत मोहम्मद करीम का इत्तफाक है। और जो अल्लाह के लिए बेटा करार दे, अल्लाह की तरफ बेटों की निस्बत करे, उम्मत मुस्तफ़ा उसको मुसलमान मान सकती? ये जुर्म इतना बड़ा जुर्म है कि कुरान हमें खुद इसकी खबर देता है, तकादु समावातु यतफत्तरन व
وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. قریب ہے آسمان پھٹ جائے, زمین ریزہ ریزہ ہو جائے, پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. کیوں؟ ان دعوا للرحمن ولدا, ان ظالموں نے رب کے لیے بیٹا پکڑ لیا ہے, بیٹا اختیار کیا ہے. یہ کہا ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے, اللہ کی طرف بیٹے کی نسبت اتنا ظالمانہ قول ہے, اتنا مجرمانہ قول ہے, اتنا بڑا خطیر ثقیل بھاری قول ہے. اس بھاری پن کو نہ آسمان کی قوت برداشت کر سکتی ہے, نہ پہاڑ سہ سکتے ہیں, نہ زمین سہ سکتے. اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے. اور مرزا غلام احمد قادیانی اپنی کتاب حقیقت الوحی میں کہتا ہے, اللہ نے مجھ سے کہا, انت منی بمنزلت ولدی. غلام احمد, تو میرے ساتھ تیرا ایسے ہی رشتہ ہے جیسے بیٹے کا ہوتا ہے. تیرا میرا رشتہ ایسے ہی ہے, تیرا مقام میرے نزدیک ایسے ہی ہے. انت منی بمنزلت ولدی, انت منی بمنزلت روحی, انت منی بمنزلت جسدی, انت منی بمنزلت عرشی. تو میرے عرش کی طرح ہے, میری روح کی طرح ہے, میرے بیٹے کی طرح ہے. اور اللہ کی طرف بیٹے کی نسبت کرنا ایمان نہیں ہے, کفر ہے. مرزا قادیانی سے امت اسلام کے بڑے اختلاف ہیں, مرزا قادیانی سے امت محمد کریم کے بڑے اختلاف ہیں. میرے نبی پہ وحی آتی تھی آسمان سے, کون لاتا تھا؟ جبرائیل لاتا تھا. مرزا پر بھی وحی آتی تھی, میرے نبی پر فرشتے اترتے تھے. اسی لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات پر ام ایمن نے رو کر کہا تھا, ایک تو غم پیارے حبیب کی وفات کا غم ہے, پیارے حبیب کی جدائی کا غم ہے, اور ایک بڑا غم یہ بھی ہے مصطفیٰ کے جانے کے بعد وحی کا سلسلہ بند ہو گیا ہے. وحی کا سلسلہ, نبی پر وحی آتی تھی, کون لاتا تھا؟ جبرائیل لاتا تھا. بھیجتا کون تھا؟ اللہ. مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے کہ میرے پاس بھی فرشتے آتے تھے, اور ایک فرشتہ آتا تھا اس وقت جب مجھے پیسوں کی ضرورت ہوتی تھی, ایک فرشتہ آتا تھا اس وقت جب مجھے پیسوں کی ضرورت ہوتی تھی. اس فرشتے کا نام تھا ٹیچی ٹیچی. کیا نام تھا؟ ٹیچی ٹیچی. پیسوں کی ضرورت ہوتی تو ٹیچی ڈیچی مجھے پیسے دے کر جاتا, خود اپنی کتاب میں تسلیم کرتا ہے. ایک بار مجھے الہام ہوا, اللہ نے مجھے کہا آئی لو یو. انشاءاللہ پھر کسی موقع پہ تفصیل کھولیں گے. اللہ نے مجھے کہا آئی لو یو, اور یہ پیغام لانے والا, پیسے لے کر آنے والا فرشتے کا نام تھا ٹیچی ٹیچی. میں کہتا ہوں عربی زبان میں ٹے ٹی نہیں ہے, اسی لیے آپ نے عربوں کو سنا ہوگا وہ ٹیچر کی بجائے ٹیچر بولتے ہیں, ٹے کو تے بولتے ہیں. عربی میں تا ہے, ٹے نہیں ہے, ٹی نہیں ہے. یہ ٹیچی ٹیچی لگتا برطانیہ دا فرشتہ سے. پیسے بھی تو اتھوں ہی آمدے سن, جہاں سے پیسے آتے تھے ویسے ہی فرشتے بھیجتے تھے. اور یہ آئی لو یو کا میسج رب سے نہیں آتا تھا, ملکہ وکٹوریا سے آتا تھا. اللہ ہمیں اس امت کے, امت قادیان کے فتنوں سے محفوظ رکھے. ان کے بارے میں جیسے ابھی شیخ فرما رہے تھے, کچھ لوگ ہمارے لمبی چادر اوڑھ کر سو چکے ہیں, بڑے خوش ہیں کہ ان کو کافر قرار دے دیا گیا. اور میں کہتا ہوں کہ یہ بہت خطرناک بیماری ہے. ایک وہ دشمن ہے جس کو آپ جانتے ہیں کہ وہ دشمنی کر رہا ہے, وہ دشمنی کی آگ بھڑکا رہا ہے, اور آپ اس کے مقابلے کی تیاری کرتے ہیں. اور ایک کو آپ سمجھتے ہیں کہ بس کافر قرار دے دیا, ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی. نہ ان کے عقائد کو سمجھتے ہیں, نہ ان کے عقائد بیان کرتے ہیں, نہ ان کے بارے میں آگاہی حاصل کرتے ہیں, نہ ان کی خطرناکی اپنی امت تک پیغام پہنچاتے ہیں. یہ چھپا ہوا دشمن زیادہ خطرناک ہے. اللہ ہمیں حق کہنے, سننے, عمل کرنے, اس پیغام کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے جو اللہ کی دین کی خیرت کو اپنے دل میں زندہ رکھتے ہوں. ہمیں ان مردوں میں شامل نہ فرمائے جو ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیتے ہو. زندہ آدمی کی پہچان کیا ہے؟ جب مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور اس کی موت اور زندگی کے بارے میں شک ہوتا ہے, ڈاکٹر کیا کرتا ہے؟ نبض پہ ہاتھ رکھتا ہے. نبض چل رہی ہو تو کہتے ہیں ابھی زندگی کے آثار,
अगर आपके और मेरे दिल में मोहम्मद के दीन की गैरत बाकी है, आपके और मेरे दिल में ईमान जिंदा है, और अगर गैरत दीन मुस्तफ़ा हमारे दिल में मर गई है, हम नमाज पढ़ने के बावजूद फिर भी मुर्दा हैं। आपने देखा नहीं, जिसके जिस्म में जान हो, डॉक्टर टीका लगाए तो वो उछलता है ना, टीका लगने से हरकत होती है, और जो शल हो जाए, जो डेड हो जाए, उस पर टीके लगा लो, ऑपरेशन कर लो, सुन करने के लिए, डॉक्टर ऑपरेशन के लिए सुन करते हैं ना, तो जो हिस्सा इंसान का सुन हो जाता है उस पर खंजर चलें, छुरे चलें, टीके चलें, कोई तकलीफ होती है? मिसाल समझ आई? अब पैगाम भी याद करना, अगर उम्मत इस्लाम के खिलाफ जो आज उम्मत कुफ्र और शिर्क साजिशें कर रही हैं वो सुनकर मुझे और आपको दर्द हो, तकलीफ हो, तो याद रखना आपका और मेरा ईमान जिंदा है। और अगर इस्लाम के खिलाफ होने वाली साजिशों को सुनकर माथे पे बल भी ना पड़े, तो फिर याद करना कि हमारा ईमान मुर्दा हो चुका है। जिंदा होता तो ये उस सहाबी की तारीख को दोहराता जिसने कौम में जाकर ला इलाहा इल्लल्लाह का आवाज़ा बुलंद किया था। कौम वालों ने, पीछे से एक नौजवान ने आके नेजे का वार किया था, नेजा उसकी छाती को चीर के गया था, तो इसने कहा था फुज़्तु बिरब्बिल काबा, काबे के रब की कसम मैं कामयाब हो गया। बीवी बेवा हो गई, बच्चे यतीम हो गए, इसकी जिंदगी मौत की तरफ तब्दील हो रही है, और ये अल्लाह की कसम खाकर कहते हैं मैं कामयाब हो गया। ये कैसी कामयाबी है? दुनिया के बर्बाद हो जाने की और आखिरत के सवर जाने की कामयाबी। अल्लाह के लिए अपने दिल में गैरत ईमानी को जिंदा कीजिए। ये पैगाम उलमा का काम सिर्फ नहीं है कि वो आप तक आए, पैगाम दें और मैं बाद में चादर ओढ़ कर सो जाऊं। ये पैगाम हर उसके लिए है जिसके दिल में फातिमा के बाबा की मोहब्बत जाग रही है। ये पैगाम हर उसके लिए है जिसके दिल में सिद्दीक की गैरत जाग रही है। ये पैगाम हर उसके लिए है जिसके दिल में फारूक की मोहब्बत जाग रही है। अगर मोमिन हो, मुसलमान हो, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली से कोई रिश्ता है, तो फिर अल्लाह के दुश्मनों के बारे में मालूमात हासिल करने के बाद इस पैगाम को आम कीजिए, उनके फितने से बचाइए, लोगों को तौहीद की दावत दीजिए, लोगों को मुस्तफ़ा से जुड़ने की दावत दीजिए। अरे उतनी गैरत तो पैदा कर लो जितनी दुकानदार के दिल में होती है। दुकानदार के पास सौदा आए, आपने देखा होगा बाजार के बाहर वो टेप लगा के बैठ जाते हैं, टिप रिकॉर्ड चलाते हैं, हमारी मार्केट में नया कपड़ा आया है, हमारी मार्केट में नई मशीनें आई, हमारी मार्केट में ये सामान, वो टिप रिकॉर्ड के जरिए अपनी दुकान की मशहूरी कर। अरे तुम्हारे पास तो सौदा मोहम्मद का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिसकी गोद में सौदा मुस्तफ़ा की मोहब्बतों का हो उस गोद से कीमती गोद कौन सी होगी। लेकिन अगर मैं और आप मेरे नबी के दीन की दावत को लेकर ना उठे, इसको ना बर्पा किया, मैदान गर्म ना किए, क़यामत के दिन रब के सामने किस मुंह से जाएंगे? अगर रब ने सवाल कर दिया, अगर रब ने आपसे और मुझसे ये पूछ लिया कि बताओ जब कुफर और शिर्क के अंधेरे चल रहे थे तुम्हारी जवानी किस काम की थी, तुम्हारा माल किस काम का था, तुम्हारी जुबान किस काम की थी, तुमने अपनी जिंदगी की कितनी सांसें अल्लाह के दीन के लिए वक्फ की, तुमने अपनी जिंदगी की कितनी रातें अल्लाह के दीन के दर्द में रोते हुए गुजारी। मैं और आप क़यामत के दिन क्या जवाब देंगे? लोगों बहुत करीब है, बहुत करीब है मौत का वक़्त। उस वक़्त के आने से पहले कुछ करने की फिक्र अपने दिल में पैदा कर लो। जब ये उठते हुए हाथ ढलक जाएंगे, जब ये बोलती हुई सुबान लड़खड़ा जाएगी, जब ये चमकती हुई आंखें बेनूर हो जाएंगी, जब ये धड़कता हुआ दिल खामोश हो जाएगा, और याद करना उस वक़्त की कामयाबी हमेशा की कामयाबी है और उस वक़्त की नाकामी हमेशा की नाकामी है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमें जिंदा रखे, ईमान पे रखे, तौहीद पे रखे। हमारी फ़िक्र, हमारी सोच, हमारे बच्चों की सोच, हमारी बीवियों की सोच, हमारे दोस्तों की सोच ये बन जाए हमने जब तक जिंदा रहना है मोहम्मद के झंडे को बुलंद करके रहना है, हमने जब तक जिंदा रहना है मुस्तफ़ा के हर दुश्मन से हालत जंग में रहना है, हमने जब तक जिंदा रहना है कुरान के झंडे को बुलंद रखना है। अल्लाह से उम्मीद है अगर ये गैरत मेरे और आपके दिल में पैदा हो गई तो अल्लाह हमें इस हाल में अपने पास बुलाए, इस हाल में मुलाकात की तौफीक दे। अल्लाह हमसे राज़ी हो, हम अपने अल्लाह से राज़ी हों। अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन।
فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ مرزا غلام احمد قادیانی کا پہلے شریعت محمدی کو تسلیم کرنا، پھر بعد میں نبی ہونے کا دعویٰ کرنا، اس کے پس پردہ کیا کہانی ہے؟ اس کے پس پردہ کہانی یہ ہے کہ پہلے اس نے اپنے آپ کو ایک مجدد کے روپ میں پیش کیا، پھر اس نے اپنے آپ کو اپنے درجات بلند کرتے ہوئے اور لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے یہ ڈھونگ رچایا۔ اگر وہ شروع میں پہلے ہی کہہ دیتا میں نبی ہوں تو ریڑی والا بھی نہ مانتا۔ پہلے اس نے اپنے آپ پر ایک دین کے داعی کا روپ، مناظر کا روپ دھارا، اور جب اس کے ساتھ لوگ ملتے گئے اندھی عقیدت چلتی رہی۔ یہ اصل بربادی اندھی عقیدت کی ہے، اصل بربادی تقلید کے اندھیروں کی ہے۔ اگر تحقیق کا سورج تلو رہے تو کبھی بھی انسان گمراہی میں نہیں آتا۔ یہ عقیدت ہے اندھی، کہ جب انسان اندھی عقیدت میں گرتا ہے پھر وہ اس کی ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ جیسے ایک ظالم کی ویڈیو میرے پاس پاکستان سے آئی، رنگ علی شاہ کا عرس کا میلہ لگا ہوا، اس پہ تقریر کرنے والا پیر صاحب جو آیا وہ آ کر کہنے لگا، لوگوں جو یہ کہے اللہ عرش پہ ہے وہ کافر ہے، جو یہ کہے اللہ بیت اللہ میں ہے وہ بھی کافر ہے، مسجدوں میں ہے یہ کہے وہ بھی کافر ہے۔ پھر خود ہی کہتا پھر اللہ کہاں ہے؟ کہا آنکھیں کھول کے غور سے دیکھو، 1400 سال سے اللہ انسان کی شکل میں خاک اور مٹی کے پتلے میں ظاہر ہو چکا ہے۔ اب اس کے اندھے مرید، مقلد مرید، ایک مرید اٹھا، دوڑ لگائی اور جا کے وہ پیر اپنے رب صاحب کے پاؤں میں سجدہ کیا اور اس کے پاؤں کو زور سے پکڑ لیا اور کہنے لگا تو ہی میرا رب ہے، تو ہی میرا رب ہے، تجھے چھوڑ کے کہاں جاؤں۔ انہیں اتنے زوردار پھڑیا کہ رب صاحب ہی ڈگ پئے۔ میں کہا یار رب نو کھلوتا تے رہن دیندا، تو تے ڈگ ہی چھڑیا۔ یہ اندھی عقیدت ہے۔ تو پہلے مرزا نے اپنے آپ کو ایک عالم کے روپ میں، ایک مناظر کے روپ میں، ایک مجدد کے روپ میں پیش کیا۔ جب پبلک ان کے ساتھ مل گئی اور اس نے کہا قریب قریب ہے کہ یہ میری بات مان لے، پھر اس نے یہ دعویٰ کیا تاکہ اپنے سحر کو امت اسلام میں داخل کر سکے۔ صحابہ کرام کے لیے لفظ رضی اللہ عنہ ارضا کا استعمال کیا گیا، آج کے کسی مولانا کے لیے کہنا چاہیے، آج کے کسی مولانا کے فوت ہو جانے کے بعد اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ان پہ رحم فرمائے، رحمہ اللہ کہیں۔ اللہ ان سے راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے، یہ جماعت محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ احمد رضا خان بریلوی کے نام کے ساتھ ایک شخص رضی اللہ لگاتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس نے بھی تھوڑا سا قدم اٹھایا تھا، بیچارہ پیچھے رہ گیا۔ مرزا قادیانی نے پہلے ڈھنڈورا پیٹ دیا۔ وہ بھی اپنی ملفوظات میں لکھتا ہے کہ سر میں درد ہونا، بخار ہونا، یہ نبی کو ہونے والے امراض ہیں، یہ وہ مرض، مبارک مرض ہیں جو نبی کو ہوتے ہیں۔ کہتا ہے الحمدللہ مجھے بھی سر میں درد رہتا ہے، بخار بھی رہتا ہے۔ ابھی وہ قدم اٹھانے ہی لگا تھا کہ پہلے مرزا نے کہا تو کھلو، میری باری آ گئی ہے۔ اس نے اپنی نبوت کا اعلان کر دیا۔ مگر نا بہت ہیں جو اپنی اپنی نبوت کی پنڈاریاں کھول کر بیٹھے تھے۔ تذکرہ غوثیہ کے اندر غوث علی شاہ قلندر قادری لکھتا ہے کہ حضرت شبلی کے پاس دو مرید آئے، کہنے لگے اپنا مرید، ہمیں مرید بنا لو، سلسلے میں داخل کر لو۔ کہا پڑھ لا الہ الا اللہ، پڑھ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ، پڑھ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ۔ اس نے کہا جی میں
अस्तग़फिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वत। पीर साहब ने कहा ला हौला वला कुव्वत। कहा तू क्यों गया? कहा तूने क्यों कहा? कहा मैंने तो इसलिए कहा कि जाहिल के सामने मुरीद बनने आ गया। कहा मैंने इसलिए कहा पागल के सामने राज की बात कह दी। दूसरे से कहा, वो साइड पर पिछड़ गया, दूसरा गया तू पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह शिवरे रसूल। उसने कहा हजरत मैं तो कुछ और सोच कर आया था, मैं तो कुछ और सोच कर आया था, आप तो वरे ही गिर पड़े, रिसालत पे ही कनात कर ली। रिसालत के बाद क्या मकाम है? अल्लाह का। कहा मैं तो कुछ और ही सोच के आया था। मिसाल के तौर पे एक बंदा किसी को 1000 रियाल देने के लिए तैयार बैठा हो और वो कह जी 100 रियाल ही दे दो। कहा यार चवड़ा 100 ही मंगे, मैं तो 1000 दे दूं तैयार बैठा सा है। वो कहता हजरत मैं तो आपको अल्लाह मानने के लिए आया था, आप तो वरे ही गिर पड़े, सिर्फ रिसालत पे करा की। कहा शाबाश शाबाश, तुम बैठो, हम तुम्हें तालीम करेंगे। तो ये वो खुफिया नबुवत के डाकू हैं जो अपना थैला तैयार करते रहे और कादियानी ने पटारी खोल दी। वो उस कुतुब अब्दाल पर रोशनी डालें, इन पर रोशनी डालने के लिए भाई बड़ा लंबा टाइम चाहिए। ये सूफिया के बनाए हुए अलकाब हैं, गौस कुतुब अब्दाल। मिल्लत इस्लामिया से, शरीयत मुहम्मदिया से किसी गौस कुतुब की कोई दलील नहीं मिलती। ये मिर्ज़ा कादियानी का किसके साथ मुनाज़रा हुआ जब उसकी मौत वाक़ हुई? अताउल्ला शाह बुखारी से या पीर मेहर अली शाह से? इन दोनों से नहीं हुआ, शेख सनाउल्ला मरसरी रहिमहुल्ला से हुआ। मुबाहला हुआ था, मुनाज़रा नहीं, मुबाहला हुआ था। और उस मुबाहले के नतीजे में कादियानी हाउस में जाके मर गया था। मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में आपकी क्या राय है? जुबेल के कैंपों में उनकी कैसेट और सीडीज बहुत ज़ोरों पे चलती हैं। मौलाना तारिक जमील तबलीगी जमात के एक बुज़ुर्ग हैं, उनके बयान के अंदर बड़ा जादू का असर है, लोगों को खींचते हैं, लेकिन उनके अकायद के अंदर शिर्किया अकायद हैं। वो अपनी तकरीर में ला इलाहा इल्लल्लाह की तारीफ़ करते हुए कहते हैं अल्लाह ने अपने अरश से ला की तलवार चलाई। अरश ला, अरश के मलाइका ला, फवा ला, हवा ला, खला ला, जिन ला, इंस ला, कोई कुछ नहीं, कोई कुछ नहीं, जो कुछ है वो अल्लाह है। जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। अल्लाह की ला की तलवार अर्श के ऊपर से चली है, अर्श जेरो जबर, अर्श के फरिश्ते जेरो जबर, अर्श के नीचे जेरो जबर, सतवा छवा पंचवा चौथा त्रिया दुआ पहला आसमान ला, वो हवा फिजा खला ला, वो जमीन आसमान चंद सूरज तारे ला, वो इंसान जिन्नात जिन परिंद चरिंद आबी खाकी नारी नूरी हवाई फजाई खलाई सब ला हैं, ला हैं, कोई कुछ नहीं है, कोई कुछ नहीं है, जो कुछ है वो अल्लाह है, जो कुछ है वो अल्लाह है। जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। आपकी अल्फाज की चाशनी पर हम अल्लाह की पनाह में आते हैं। ये वहदतुल वजूद का अकीदा है जिसकी प्रचार अपनी तकरीरों में मौलाना तारिक जमील साहब करते हैं। इसी तरह मंसूर हल्लाज, वो जिंदीक जिसने अनल हक का दावा किया था, अपने आप को अल्लाह कहने का ऐलान किया था, उसकी तारीफ करते हुए मौलाना तारिक जमील फरमाते हैं हुन ठप रख कंज कदूरी नू, कंज कदूरी को छोड़ दो, अब तुम मंसूर हल्लाज के रास्ते पे चलो। मंसूर जे चुप सूली दीती वाकिफ कुल असरारा हूं, मंसूर हर छुपे हुए राज को जान चुका था फिर भी उसको सूली दे दी गई। वो जिंदीक और काफिर था जिसकी तारीफ मौलाना तारिक जमील सब अपने बयानों में करते हैं। आशिकों में इश्क कमा में दिल रखे वांग पहाड़ा हो, सह सह बदियां हजार उलामे कर जाने बाग बहारा हो, मंसूर जय चुप सूली दिते जड़े वाकिफ कुल सरारा हो, सिखरी तरवज रवश मंसूरी नू ठप रख हूं कंज कदूरी नू, क्या कह रहा हूं, सिख रीत रवश मंसूरी नू हूं ठप रख कंज कदूरी नू। मौलाना की एक तकरीर मेरे पास मौजूद है और ये जितने मैंने हवाले दिए मेरे पास मौजूद है, जो साहब चाहे मैं दे सकता हूं। उसमें वो कहते हैं अरश फरश जमीन चांद हवा सूरज इन सब चीज की तखलीक से पहले, जमीन और आसमान की तखलीक से 2000 साल पहले अल्लाह ताला ने सूरत यासीन की तलावत की।
और सूरत यासीन क्या है? यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। कहते हैं इन्नका, ये काफ जो है ये करीब के लिए है, इशारा करीब की तरफ है। तो अल्लाह ने ज़मीन व आसमान की तख्लीक से पहले अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वजूद बख्शा और अपने सामने खड़ा कर कर कहा इन्नका लमिनल मुरसलीन के ए मोहम्मद तू मेरे रसूलों में से है। आसमान था और अल्लाह आपको कह रहा है यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। आलम की पैदाइश तो चंद हजार साल की है, इस कायनात की पैदाइश 15 अरब साल की है, जो साइंसदान कह रहे हैं पैदाइश वरना अल्लाह कहता इन्नहु लमिनल मुरसलीन वो मेरा रसूल है, वो की कहानी नहीं है। काफ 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 का है आप तुम तू इन्नका इन्नका लमिनल मुरसलीन। मुझे कुरान की कसम ऐ मेरे महबूब तू मेरा रसूल है, ये लफ्ज काफ ये बता रहा है कि जमीन आसमान कोई न थे और अल्लाह अपने नबी को वजूद दे चुका था। ये बदअकीदगी जो मौलाना उम्मत के अंदर इस्लाम के नाम पे फैला रहे हैं, इसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तकदीर में तो नबी थे, आदम अभी मट्टी और पानी में थे उस वक़्त अल्लाह के नबी, अल्लाह की तकदीर में नबी थे, उनको वजूद नहीं मिला था। लेकिन मौलाना फरमा रहे हैं कि जमीन आसमान अरश फरश हवा चांद सितारे पानी सब की तखलीक से पहले अल्लाह ने अपने हबीब को वजूद बख्शा था। ये अकीदा सलफ़ के अकीदे और उम्मत के अकीदे के खिलाफ है। सवाल ये है कि जो लोग 2-3 महीने के लिए तबलीग पर जाते हैं, इस्लाम में इसकी इजाज़त है? देखिए, 2-3 महीने के लिए निकलना, दिन फिक्स करना, ये एक छोटा मसला है। बड़ा मसला क्या है उसकी तरफ आइए। दूध देने वाला हमारे इंडिया पाकिस्तान में गली गली दूध देता है ना, क्या कहते हैं उसको, गवाला कहते हैं, उसका अच्छा काम है या बुरा काम? अगर वो दूध ना दे तो आपको खुद भैंसों के बाड़े में जाना पड़ेगा। कितना अच्छा काम है, बेचारा दूध लाता है गली गली देता है, ठीक है। लेकिन अगर वही दूध वाला अपने दूध में जहर डालकर दे, केमिकल डालकर दे, बच्चों को मोशन लग जाए, बच्चे बीमार हो जाए, हैजा हो जाए, उल्टियाँ लग जाएँ, क्या ख्याल है? अब कोई कहेगा कि यार बड़ा अच्छा काम कर रहा है? वो कहे कि चलो कोई नहीं, मैंने थोड़ा सा जहर डाला है, आप ये तो देखो मेरी मेहनत कितनी है, मैं दरवाजे दरवाजे पे आता हूँ, सुबह सूरज निकलने से पहले जाकर भैंसों वाले से दूध उठाता हूँ। कहेंगे तेरी मेहनत भाड़ में गई, तू दे क्या रहा है, यही कहोगे। तबलीगी जमात वाले भाई डोर टू डोर आते हैं, हम मानते हैं उसकी इस मेहनत का, उनके इस इखलास का हम कदर करते हैं, लेकिन सवाल ये है वो दे क्या रहे हैं, उनके हाथ में है क्या जो पढ़कर सुना रहे हैं? फ़ज़ाइले आमाल, फ़ज़ाइले सदक़ात, फ़ज़ाइले हज, ये वो किताबें हैं जो शिर्क के पैगाम से भरी हुई हैं। एक हवाला देकर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। फ़ज़ाइले सदक़ात में मौलाना ज़िक्रिया इसी अकीदा वहदुल वजूद को बयान करके लिखते हैं, ए अल्लाह जो तू है वो मैं हूँ, मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क हैं। ये कागज़ है ना, ये कागज़ इस कागज़ का शरीक है या नहीं? ये फाड़ने से, ये अलग करने से इस कागज़ की नस्ल तो नहीं तब्दील हुई? ये कागज से आलू तो नहीं बन गया? ये भी कागज, ये भी कागज। वो कह रहे हैं ए अल्लाह जो तू है वो मैं हूं, मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क हैं। बंदा रब बन सकता, वो खालिक है ये मखलूक है, वो राजिक है ये मरजूक है, ये आबिद है वो माबूद है, ये शिर्क का अकीदा है। और इस तरह के बेबहा वाकयात फ़ज़ाइले आमाल और फ़ज़ाइले सदक़ात में भरे हुए हैं। अल्लाह हमें हक सच कहने, सुनने, अमल करने, आगे पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।